मैं और मेरी अनुभूति। कभी मन होता है नदी बन जाऊं, कभी होता है मन बन जाऊं आसमान। कभी झरने का संगीत सुनूं, कभी महकूं फूलों की सुगंध बन। और मन कभी उड़ने को करता है, जुड़ने को करता है धरा के कणकण से। देखने को करता है प्रकृति का अनदेखा सौंदर्य। मेरे मन की मत पूछो, इसकी सपनों की दुनिया इतनी बड़ी है जितनी बड़ी है ये सृष्टि। लेकिन जिसे कहते हैं सुख, इसे मिल जाता है तब जब ये मन होता है स्वयं के पास। और तब ना नदी होने का मन करता है, ना ही करता मन पंछी बनकर उड़ने का। क्योंकि स्वयं के समीप होने मात्र से ही अनुभूति रोक लेती है अपना रथ, अपनी गति। मैं और मेरी अनुभूति।